अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो करते हैं आज के अपने डेली के साइफ़र कार्ड कलेक्ट। आगे हैं हम अपनी ऐप के मेन पेज पर आने के बाद डेली साइफ़र पर क्लिक करें। अपनी स्क्रीन पर 3 मरतबा टच करें तो ऐसे लिख हो जाएगा। 1 मरतबा होल्ड करें स्क्रीन के ऊपर तो टी लिख हो जाएगा। एक मरतबा टैब होल्ड करें तो ए लिख हो जाएगा। 1 मरतबा होल्ड और 3 मरतबा टच करें तो बी लिख हो जाएगा। टैप होल्ड और 2 मरतबा टैप करें तो एल लिख हो जाएगा। 1 मरतबा टैप करें तो ई लिख हो जाएगा। ये देखिए हमारे आज के डेली साइफ़र कार्ड कलेक्ट हो चुके हैं। आज के डेली साइफ़र कार्ड मैं डिस्क्रिप्शन में भी लगा दूंगा। ये थी हमारी आज की छोटी सी वीडियो। उम्मीद है आप सबको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहे। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होने के लिए व्हाट्सएप का लिंक वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।